हाय, मैं डॉक्टर तौहीद अजीज आप सबसे एक इम्पोर्टेंट हेल्थ अपडेट शेयर कर रहा हूं। तमिलनाडु के एक मैन्युफैक्चरिंग यूनिट में बनाए गए कोल्ड ड्रिफ्ट कफ सिरप के एक बैच में डाई इथाइल ग्लाइकोल एक टॉक्सिक केमिकल पाया गया है। डाई इथाइल ग्लाइकोल एक इंडस्ट्रियल सॉल्वेंट है जो नॉर्मली एंटी फ्रीज और पेंट प्रोडक्ट्स में यूज होता है। मेडिसिन में इसका होना बिल्कुल अनएक्सेप्टेबल है। अगर ये बॉडी में चला जाए तो किडनी फेलियर, लीवर डैमेज और नर्वस सिस्टम टॉक्सिसिटी तक हो सकती है। यही वजह है कि अथॉरिटीज ने उस फैक्ट्री को सील कर दिया है और बैच नंबर SR13 में 2025 को मार्केट से विड्रॉल कर लिया गया है। दोस्तों, ऐसे इंसिडेंट सिर्फ एक प्रोडक्ट की गलती नहीं होते, ये पूरे हेल्थ केयर सिस्टम पर पब्लिक ट्रस्ट को अफेक्ट करते हैं। जब एक अनसेफ ड्रग मार्केट में पहुंचती है तो लोगों का कॉन्फिडेंस डॉक्टर्स, फार्मासिस्ट और मेडिसिन सब पर से कम हो जाता है। इसलिए स्ट्रिक्ट क्वालिटी कंट्रोल, ट्रांसपेरेंट रिपोर्टिंग एंड रेगुलर ड्रग टेस्टिंग सिस्टम के लिए बहुत जरूरी है।